तो गाइस देख सकते हैं आप कितनी नौटंकी कर रही है ये। ले लो दो। तेरे को देख के भारत के सारे बच्चे ऐसे करेंगे। कर भारत के भारत तो देख भी रहा है इसको, कोई अभी देख सब लोग देख रहे हैं। हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। ये मेरा तीसरा ब्लॉग है। चाय बन चुकी है, पीहू नहा के आ चुकी है, अभी वो खाना खाएगी। वैसे ये लड़की दूध के साथ ही रोटी खाती है, लेकिन आज ये चाय के साथ खाएगी क्योंकि कल मेले में इसने जो कुछ भी खाया उसकी वजह से इसको हो चुकी है ढेर सारी खांसी। और खा ले मेले की चीजें, और खा ले। दे दो। कुछ शर्म आया है? इसने पूरी रात सोने नहीं दिया गाइस, ये इतनी खांसी हो गई थी इसको। अभी इसको कुछ दवाई दी। वो जा चुकी है स्कूल और 9 बजने से 20-25 मिनट पहले डेली निकल जाती है वो अपने पापा के साथ। दोनों का टाइम एक ही है। ऑफिस थोड़ा दूर है, स्कूल थोड़ा पास है, तो रास्ते में छोड़ते हुए चले जाते हैं वो। और दिवांशु का 7 बजे है, तो दिवांशु साइकिल से जाता है। और बज गए हैं सुबह के। ये लड़का अब आ चुके हैं पेपर देके। कैसा हुआ एग्जाम? अच्छा हुआ। सारा क्वेश्चन पेपर किया? कुछ छोड़ा? ना, पक्का? बस पहली मिस्टेक जाएगी। स्पेलिंग मिस्टेक जाएगी भाई? स्पेलिंग मिस्टेक नहीं करनी है ना यार टफ है ना। क्या नहीं लिखना आता तुझे? टफ क्या लगता है? जैसे मैं कि की मात्रा पे अटक जाता हूँ। ई की मात्रा पे। बड़ी छोटी। खोपड़ी तोड़ साले का। मैंने निपटा दिया घर का पूरा काम। अब मैं करूंगी कपड़ों की तह जो कल धोए थे। अभी आ चुकी है। दिवांशु लेके आया है पीयू को। कैसा रहा पेपर? अच्छा रहा? क्या किया? परसों डांस है इसका, मैं नहीं जा पाऊंगा। डांस है इतनी जल्दी? परसों प्रैक्टिस हो गई? हाँ, कौन से? यूनिफॉर्म मिलेगी। मम्मी हाँ, कल का बस खाली बैग लेके जाना है और बस टिफिन लेकर जाएंगे। और बस डांस की प्रैक्टिस करनी है? हाँ। तो फिर आप नमकीन खाओगे? अभी खा लेना थोड़ी देर में। अच्छा ये बताओ, नमकीन नहीं खानी, खांसी खांसी आपके लिए डिब्बा निकाल के रखा था दिवांशु ने पहले ही। छुपा के नहीं रखा, छुपाने वाला था इसको ये। फिर आपको तो कब हो रखा है? आपने कल स्टेज पे डांस किया था, उसी वाले पे इतना सारा और फ्री में। अभी इतने पैसों में आप कितनी देर डांस करोगे? और बताइए आप क्या कहना चाहेंगे आज के मुख्य समाचारों में? मैं ये कहना चाहती हूँ आप पढ़ाई कर लो। आपका मैंने आपको अरे बोला कर कि ली आप- वो बस। हाँ, और क्या। मैंने आपको बोला ही नहीं कि आप ब्लॉग बनाओ। मैं खुद सब काम कर लूंगी, ब्लॉग भी मैं खुद बना लूंगी। आप पढ़ाई करो बस। ओहो। एक लास्ट पेपर रह गया ना, तो उसको अच्छे से रिवाइज करो। हिंदी का है ना? हिंदी का लास्ट नहीं है, चलो थर्ड। अभी तो कल तो हिंदी का है ना? थर्ड है, थर्ड लास्ट। कल तो हिंदी का है ना? हाँ। चलो रिवाइज करो। आप क्या कहना चाहेंगे आज के मुख्य समाचारों में? ठंड ज्यादा हो गया, घर में करवा दो आज। क्योंकि कल रात क्या थी? तो कपड़े वैसे पहनो। बारासी फिर कपड़े ऐसे पहनो Guys, ना। कल रात आई थी बारिश, इसलिए हो चुके हैं सारे कपड़े तय। अब इनको लगाना है अलमीरा में, तो लगाते हैं। और इस लड़की को देखे आते ही इसने आतंक मचाना शुरू कर दिया है। क्या कर रहे हो आप? खेल रहे हैं। तो घर में कौन खेलता है ऐसे? अरे नहीं नहीं नहीं। कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? यहाँ से
बट वाई यहाँ कपड़े लगाने मेरे को अलमारी में। ये क्या है, ये क्या है, ये चल कैसे रहा है, चल कैसे रहा है, ये हो क्या रहा है? हम खेलते हैं। ऐसे कौन खेलता है भाई घर में? हम आपका डांस है ना कल? कल डांस है ना? जिसका डांस है परसों फिर कौन से गाने पे, कौन से सॉन्ग पे है? मैया यशोदा ये तेरा कन्हैया यूनिफॉर्म कैसे गिराई है? देखो पीहू को, ये अपने काम खुद करने लगी है अभी। और अभी देखो ये अपना यूनिफॉर्म जो है हैंगर में लगा रही है। पहले पैंट लगाना था ना, पहले पैंट लगाना था ना। मैं आता ही नहीं लगाना, क्यों बोलते हो? अच्छा गाइस इसको नहीं आता है, ये पहली बार कर रही है। मुझे लग रहा था ये कर लेगी। अभी देखो ये क्या कर रही है, क्या क्या कर रही है। ओ नीचे गिरा दी। ओ माय गॉड, नहीं होता काम, काम नहीं होता। फिर क्या होता है आपसे? बस डांस करा लो इस लड़की से। देखो यूनिफॉर्म से क्या है। तो गाइस देखो ये लड़की तो कर नहीं रही, मम्मी कर रही है। कपड़े पीहू पीता है, ये पड़े हैं। और आपके बच्चे बकवास खा रहे हैं इसमें। ये जो है नहीं है, इस पे 2 पैर रखेगी ऐसे, ऐसी वाला खेल रही है ये। हेडबैट कपड़े लग गए। हाँ तो गाइस अब देख रहे पत्थर उठता हुआ आएगा पीहू का। मेरा खाना तैयार। लंच रेडी हो गया, दाल रोटी बनी है लंच में। और ये शर्माते हुए बहुत थोड़ी लिया अभी। खाओ इसको, आ जाओ। मेरे सामने खाओगे? नहीं, हमारे सामने। इधर आ। व्लॉग में आ रही है तो देख लियो। वीडियो बन रही है आपकी। अब देखो क्या कहाँ जा रहे हो, वहाँ कहाँ जा रहे हो? दवाई तो लेनी पड़ेगी। चम्मच ले ले अभी ये वाला पकड़। अरे खुद लेने, चल खुद लेने। ये वहाँ कहाँ जा रहे हो? वीडियो बन रही है आपकी। अब सबको पता चलेगा पीहू कैसी है। थोड़ा सा ले लो, थोड़ा सा। पूरी रात खांसी हुई है अभी, वो ले लो। तो गाइस देख सकते हैं आप कितनी नौटंकी कर दिया है। ले लो दो। तेरे को देख के भारत के सारे बच्चे ऐसे करेंगे। कर। भारत के भारत देख भी रहा है इसको, कोई अभी देख, सब लोग देख रहे हैं, जितने लोग देख रहे हैं। क्या मोटिवेशन मिलेगा पीहू से? अब देखो गाइस ये लड़की दवाई नहीं लेती, इसको बीमार रहना पसंद है, पर दवाई लेना ना पसंद है इसको। वो भी इसमें चलिए वाली। अच्छा अच्छा ऐसा करो तो फिर आपने कुछ और भी नहीं खाना, ठीक है? देखो देखो वो खांस रही है, खांस रही। अगर दवाई नहीं लेनी तो खांसी मत करो फिर। दिवांशु का है, कुछ बोलना है नहीं। भेज रही हूँ, प्रिंसिपल के पास भेज रही हूँ। तो गाइज अब आज का व्लॉग मैं करती हूँ यहीं पे एंड, क्योंकि भी खाना खा के सोना है, बहुत नींद आ रही है। रात को भी पीहू ने सोने नहीं दिया और आज भी खांसी है उसको, और उसने कुछ दवाई नहीं ली है। तो गाइज अगर आपको आज का व्लॉग अच्छा लगा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, और मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई व्लॉग। थैंक यू।